और दिन का मजाक नहीं बनाया है हमने, और
انبیاء علیہ السلام کی دعوت کو قبول کر لیا، اللہ تعالیٰ نے ان کو چمکایا قرآن کے اندر کے اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب. سارے واقعات ہمارے ساتھ جو بڑے بڑے تھے، رئیس تھے، اور ان کے پاس حکومتیں تھیں، لیکن نبیوں سے ٹکرا، انبیاء علیہ السلام کی بات کو انہوں نے نہیں مانا، اللہ تعالیٰ نے ایک ایک کو ختم کر دیا. نمرود سپر طاقت تھی، یعنی پوری دنیا کا بادشاہ تھا نمرود. ابراہیم علیہ السلام کا مقابلہ کیا؟ آپ نے اس نمرود کو جا کر دعوت دی، ایک اللہ کی طرف بلایا. وہ اپنے کو کہتا کہ میں خدا ہوں، میری عبادت کرو، میں تمہاری ضرورتیں پوری کروں گا. ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ ایک خدا ہے جو جس نے تجھے بھی پیدا کیا ہے اور مجھے بھی پیدا کیا ہے. میرا رب وہ ہے جو زندے سے مردہ کو پیدا کرتا ہے اور مردے سے زندہ کو پیدا کرتا ہے. سمجھے؟ تو اس نے بھی یہ کہا، کہتے ہیں میں بھی ایسا کر سکتا ہوں. ابراہیم علیہ السلام سے کہا جی کہ میں بھی زندہ کو مار سکتا ہوں اور مردے کو میں زندہ کر سکتا ہوں. تو اس نے کہا کہ جس پر جس کو پھانسی دے رہا تھا جیل میں نا، اس کو چھوڑا کر دیا. کہتے ہیں یہ تو مر رہا ہی تھا اس کو، اور میں نے مرنے والے کو زندہ کر دیا. سمجھنے کے لیے ابراہیم علیہ السلام کے بیوقوف ہے. ابراہیم علیہ السلام نے دوسری دلیل پیش کی، میرا رب وہ ہے جو ہمیشہ مشرق سے سورج کو نکالتا ہے، اور آج اگر پورب ہے تو آج ایک دن کے لیے مغرب سے سورج کو نکال سکتا ہے. تو رب تو خدا کیا قرآن کہتے خوب وہی تن لگی کفا، اس کی بولتی بند ہو گئی. اور اب جو علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام نے یعنی نمرود کو دعوت دی، اس نے ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ جلائی، بہت بڑی آگ جلائی، ابراہیم علیہ السلام کو اس نے ڈالا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس آگ کو باغ بنا دیا. اللہ تعالیٰ کی مدد آتی ہے جب جائے کی محنت کرتا ہے، حالات آتے ہیں، اللہ تعالیٰ مدد. یہاں جب جب سلسلہ آیا اور پروسیس آیا تو پھر ہماری ہاسپٹل تھی، ہمارے گاؤں کی جماعت یہاں بھی بمبئی کی جماعت تھی، اللہ تعالیٰ نے جماعت کی اوپر سلسلے میں جو بمبئی کی جہاں جمع تھی اس کے چھت کو بھی اللہ نے پھاڑ دیا تھا، لیکن ایک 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 حصے کو یوں گرا ہے، ایک حصے کو یوں گرا ہے. اللہ تعالیٰ عبادت کرنے والے کا وعدہ ہے کہ ہم سنگلہ ہے رسول، ہمارے گاؤں کی بھی مشہور آئی، اللہ تعالیٰ نے اس کی بھی حفاظت، اللہ تعالیٰ نے حفاظت کا وعدہ ہے. ان تن سب اللہ یا رسول کو، تو جنہوں نے انبیاء علیہ السلام کی بات کو مانا، اللہ نے چمکا ہے. نوح علیہ السلام نے پھر بد دعا کے سارے ناسوں کا کہ اللہ میرے قوم مانتی تھی، میں نے بہت گش کیے، سارے 900 سال سے ان کو سمجھا رہا ہوں، لیکن پھر بھی میری بات نہیں مانتے. اللہ سے دعا کر دی. دائی جن کی رات بھی محنت کرتا ہے، اس کو اپنا مقصد حیات بناتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ اس کی دعا میں طاقت پیدا کرتا ہے. جی، دعوت اور دعا دونوں کا جوڑ ہے، دعوت اور دعا کا جوڑ ہے. جن کی محنت رات کی محنت، جن کی محنت رات کی محنت، پھر اللہ تعالیٰ ہدایت کو آپ کرتے ہیں. ہر ایک محنت سے ہماری محنت سے نہیں ہوگا. سمجھے؟ دن میں بھی اپنے آپ کو تھکے، ایسا تھکے کہ اللہ تعالیٰ کو ہم پر رحم آتا ہے، ہمارے گشت کرنے کو، ہماری تشکیلی ملاقات اس گاؤں اس گاؤں اس پردے کے پاس اس پردے کے پاس، اس کو بیرون کے لیے تیار کر رہا ہے، اس کو کمی یعنی چارویں جماعت کا مسا ہے، اس کے لیے اس کو ذمہ داری کے لیے ہم ملاقات کے سب سے آپ کو تھکا رہے ہیں. اس لیے قرآن پاک کے اندر اللہ کے نبی کی دن کی محنت کو کیا کہا، اتنا لکڑ نہار لکڑ سب ہن سب ہنگل. نبی جی آپ کو دن میں تو بہت تھک رہا ہے، آپ کو تو نہیں ملتی دن میں، جیسے کہ تیرنے والا اس میں فرما کے سب ہن تبھی تھا، ایک پانی میں تیرنے والا کہ ڈوبتا نہیں ہے، وہ ڈوب جائے گا پانی میں. اگر تو آپ کو جیسے ایک پانی میں تیرنے والا تسل سرخ کے ساتھ پانی میں تیرتا جاتا ہے، دن کے دن میں تو آپ کو فرصت نہیں ہے لوگوں کی ملاقاتیں آپ کے دل میں وہ امت کر رہا ہوں، نہیں کرنے لگے ایک ایک کافر اسلام میں داخل ہوئی،
वो ईमान वालों का भी फकर था, आपको पर दुनिया का अपने मानने वालों का भी फकर था कि सारी इंसानियत के साथ में काफ़ी मिले। तो नबी के आपको दिन में बहुत तकना है और आपको पहले आपको फुर्सत नहीं है समझिए। तो ये हमारी जिम्मेदारी इधर पाक की कि दिन में भी अल्लाह के बंदों की हम खुशामदी करें, समझिए कि जल्दी करें कि अल्लाह ये कहे कि मेरा बंदा मेरे दिन के लिए फल रहा है। और फिर ये बंदा रात में उठ कर खुदा के सामने हाथ उठाएगा तो फिर अल्लाह ताला हिदायत की फैस देगा साहब रहमत आजाई अलग दुनिया करते थे और बदल की बॉडी थी, लेकिन क्या था अंदर में उम्मत का गम और दर्द मना इला साहब को लगा था। रात भर होते थे, रात भर होते इतना रोते थे उस वक्त नहीं फिरने के वहाँ सब झाड़िया थी, जंगल जैसा था पूरी रात अब जंगल में झाड़ियों के नीचे नमाज पढ़ते और उम्मत के लिए रोते। आने जाने में लोग ये समझते कि हम जिंदा खुद रहता है धोनी की आवाज़ आते हैं, लेकिन वो मना इला साहब रहमतुल्लाह अलैह थे उम्मत के लिए रोते थे, दुबले पतले थे, दुबले पतले थे, जुबान में लुकनत थी तो पूरी बात साफ नहीं कर सकते थे। अंदर में उम्मत का गम पैदा हुआ था, अल्लाह ताला उनके काम को पूरे आलम के अंदर में चला। इतना बड़ा मजमा भाई दोस्तों बुजुर्गो हमारे कशबच भूज के अंदर में इतने मुसलमान रहते हैं, इतनी मसाजिद है हमारे कशबच में ये, और इसके अलावा जितने बेईमान हैं सब हमारी मेहनत का मैदान है। अंजाल सलाम को सबके नतीजे में अल्लाह के नबी की बहसत जब मक्का में हुई तो कौन ईमान वाला था ये सब लोग किगड़े हुए थे, जहरदान थी, शराब, जीना, चोरी सब कुछ था। अल्लाह ने रहम किया और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का में पैदा फरमाया और अल्लाह तआला ने 23 साल की मेहनत कर इस्लाम को चमका दिया। बुलिया आज बाकी है 23 साल की मेहनत में आपने वो तकलीफें बर्दाश्त की, वो तकलीफें बर्दाश्त की आप खुद बर्बाद है। इस्लाम के लिए जितना मुझे सताया गया 25 लाख उससे ज़्यादा नबी आए दुनिया में, किसी को इतना नहीं सताया गया जितना इस्लाम के लिए मुझे सताया गया। आपने सब कुछ बर्दाश्त किया, सब कुछ अल्लाह तसल्ली दे रहे नबी जी को कि आप किसी इनके गम में अपने आप को हलाक कर दोगे, इनके गम में आप उम्मत के गम और फिक्र में इतना आपको गम सवार था। और आप फरमाते थे कि सूरह हूद जैसी सूरतों में, सूरह हूद और इन जैसी सूरतों में अल्लाह ताला ने फरमाया है वस्तकिम कमा अमरता, नबी जी हमने तुमको जैसे कहा है वैसे काम कर दो। आज हमें बड़े हमारे बड़े हमें कहते हैं भाई जमात के वक्त में भी बचता कि ऐसे काम कर रहा है, हमारे बड़ों के बड़ों ने हमें जो बतलाया इस तरीके से काम करना है तो इंशाल्लाह काम का नफा होगा। अल्लाह ताला नबी जी से कहते कि नबी जी हमने तुमको जैसे कहा है वैसे काम करना है। अल्लाह के नबी को यानी इसका बहुत फिक्र था, अल्लाह का मनशा तो खालिक है, रब्बुल आलमीन है, हम कैसे अल्लाह के मंशे के मुताबिक उनसे काम होगा कि नहीं होगा। आपने पूरा हक अदा कर दिया, इसीलिए तो आपके हजतुल विदा के मौके पर आपका पहला एक ही हज था और वही आखिरी हज था और वही पहला हज था। हज के मौके पर सारे सहाबा आपकी मेहनत का मैदान जो जितने सहाबा थे सब आपके सामने थे अरफात के मैदान में, सबसे कहा अल्लाह के नबी ने कहा कि मैंने बताओ तुम तक दिन पहुंचा दिया कि नहीं पहुंचा। आपको अपनी जिम्मेदारी का फिक्र है उस नबी को, कितने बड़े नबी को जिसको अल्लाह ने सातों आसमान पर अपने पास बुलाया, सातों आसमान पर अपने मुलाकात के लिए बुलाया, उस नबी को अपने काम की फिक्र का मैंने भी ऐसा काम किया है और मैंने इसमें कोई कोताही तो नहीं। आज हमारी क्या हालत है दोस्तों बुजुर्गों, अगर मकान भी कैसे किया तो दूसरा कैसे नहीं है, बच्चे की तालीम बैठ गई तो घर की तालीम नहीं है, समझे इस महीने में 3 नहीं लग गए आइंदा महीने में हमारे 3 नहीं लग रहे हैं, समझे आज हमारी ये आज हम बुरा लोग की हालत है दोस्तों को। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जी
اپنی ذمہ داری کا احساس, اپنی ذمہ داری کا احساس. اس لیے سب صحابہ کو جمع کر کے اللہ کے نبی پوچھتے ہیں ارے کتنا اپنا تک آیا. قربانی میں آپ سب سے آگے رہتے ہیں صحابہ, ان کے پیٹوں پر ایک پتھر پڑتا ہے, حضور کے پیٹ پر دو پتھر پڑتا ہے. اگر صحابہ تین دن کے بھوکے تو حضور پانچ دن کے بھوکے ہیں. آپ قربانی میں صحابہ سے آگے رہتے تھے میرے دوست, اس کے باوجود اپنا کتنا فکر, اپنے آپ کو بھلا کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کیا میں دین تک پورا پورا پہنچا دیا, مجھے اللہ نے نبی بنا کر بھیجا. دین تم تک پہنچانے کے لیے اللہ نے مجھے نبی بنایا تھا, تو میں نے تم سے سب نے کہا کہ اللہ کے رسول آپ نے ہم تک پورا پورا دین پہنچا. سمجھے پھر بھی آپ کو بتا سکے اللہ کو کہو کہ اللہ تو دیکھ رہا ہے تو کیا کہہ رہے ہیں, تو گواہ رہے میں نے دین پہنچا دیا, تیرا دین میں نے پہنچا دیا, تاکہ آخر میں مجھے خدا کو جواب دینا پڑے گا کہ تم نے دین پہنچا ہے کہ نہیں پہنچایا. تو یہ بڑے دوستوں یہ ذمہ داری تو ہماری تمہاری بھی ذمہ داری. تو بتایا پھر ابو بکر صدیق نے کر کے بتایا اللہ کے نبی دنیا سے چلے گئے, حضور والا کام ہمیں کرنا ہے, حضور کے آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا ہے. اس لیے حضرت کو صدیق کے اس وقت کچھ حالات بگڑ گئے, نئے نئے اسلام میں داخل ہوئے تھے, مرتد ہو رہے ہیں, کچھ نے زکات کا انکار کر دیا. سمجھے یہ حالات آئے, اور ایک طرف بڑے حالات تو یہ کہ اللہ کے نبی دنیا سے تشریف لائے, سب سارا محروم ہے, کسی کو ہوش نہیں, اور پھر دشمن نے بھی سمجھا کیا کہ اب تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے, چلو مٹھی بل مسلمان مدینہ کے اور ختم کر دیں گے ان کو. دو لاکھ کی فوج لے کر بہت سی سے دو بڑی فوج لے کر آ رہا ہے مدینہ میں مسلمانوں کو ختم. ایسے حالات بگڑے ہوئے سبھی ان حالات کے اندر ہم کو سدھی کر دیا اللہ کر ان کو ذمہ دار ہوا حضور کی امت ہی ہے تو سدھی کے پر کیا فرمایا اس وقت اندر یہ میری تمہاری ذمہ داری جو ہے وہ صدیق نے فرمایا آئن کو صدیق بہانا ہائی لوگ زکات کا انکار کر رہے ہیں کہ یہ لوگ مرتد ہو رہے ہیں سب سے مکر جب جہاد کرے گا جو جہاد کا انکار کرتے زکات کا اس سے بھی وہ مکر جہاد کرے گا اور ابو بکر زندہ رہے اور اللہ کے نبی نے جو دین ہم کو پہنچایا تھا اس میں اگر کمی آئی اور ابو بکر زندہ رہے کچھ ہو سکتا ہے, ابو بکر کے بدن کے ٹکڑے تو ہو سکتے ہیں لیکن اللہ کے دین کے اندر میں کمی نہیں آ سکتا. لیکن اب اس محنت کے ساتھ ہمارا کیا بنتا وہ دین کیا ہماری زندگیوں سے نکل رہا ہے اور ہمیں احساس نہیں, ہم کو احساس بھی نہیں ہے کہ میری زندگی سے کیا جا رہا ہے اور کیا آ رہا ہے. سمجھے حضور کی زندگی سنت آپ کی سر سے لے کر پیر تک ایک ایک سنت ہمارے زندگیوں کے اندر آ رہی ہے. کھانے کی سنت ہے, کپڑوں کی سنت ہے, وضو کی سنت ہے, نماز کی سنت ہے, چلنے کی سنت, بولنے کی سنت, مسواک کی سنت, آپ کی پوری زندگی کیسے تھی, پوری زندگی کیسے وہ ہماری زندگی میں آ جائے پورا دھونی ہماری زندگی. اس لیے بڑا کہتا ہے یا ایو الذین آمنوا کرو بسر نکاح دین پورا پورا آ جائے کہ ہم کو کوئی دیکھے تو کہے یہ ہے محمدی, یہ ہے محمدی. جیسے پولیس والوں کو دیکھ کر ہم کہتے ہیں کہ یہ ہے پولیس والا, بچہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارے گاؤں میں پولیس والا آیا, ایک بری عورت بھی کہتے ہیں کہ ہمارے گاؤں میں پولیس والا آیا ہے, جوان بھی ہے, سب اس کی غلطی سے جانتے ہیں. ہم ایسے محمدی بن جائے, ایسے محمدی بن جائے اور حضور کے رنگ میں ایسے رنگ جا رہے کہ ہمیں دیکھ کر کہے گی یہ محمدی ہمارا, ہم کو دیکھ کر اسلام اسلامی داخل ہو جائے, ہمیں دیکھ کر اس کو اسلام سمجھ میں آ جائے. سماجی زندگی میں اسلام پورا ان کی زندگی میں تھا, پورا ان کی زندگی میں تھا, لمبی چوڑی تقریر نہیں کرتے تھے. ہاں کافروں کے ملک میں چلے گئے جماعت بن کر تو وہ لوگ کہتے تھے کہ تم ہمارے ملک میں کیوں آئے ہو, تو صحابہ کیا کہتے تھے آج تو ایمانداروں کا یہ گھنٹہ کبھی تو گھنٹہ ہمیں تقریب کر کے سنا کیونکہ ابھی اسلام اور دین سمجھ میں نہیں آیا. سمجھے گا نہیں پھر بھی ہمیں کبھی سمجھ میں نہیں آئی, اور دو گھنٹے کی تربیت تو پورا بجوا کھلا ہو گیا چار چار مہینے کے لیے,
यानी हमको दो घंटे तबलीग सुनने के बाद तबलीग समझ में जाएगी, ईमान समझाने के बाद भी हमको समझ में जाए। वो समझते थे इस्लाम को, समझे उस जमाने के काफिर, कहते कि तुम लोग हमारे मुल्क में क्यों आए, कहते आप लोग हमें पूछ के भाई तुम पानू बोलते हमारे पैसों में क्यों आए हो, समझेगा नहीं सकते इस संगीत को, हमारे हमारे मुल्क में क्यों आए हो। साहबा लंबी चौड़ी तकलीर नहीं करते थे, क्यों? इस्लाम उनकी जिंदगी में, इस्लाम उनकी जिंदगी में एक एक बात इस्लाम और सुन्नत के मुताबिक हुजूर जैसे करते थे, वैसे हुजूर का नमूना थे साहबा, तो खाली किता कहते थे अंतुम अंतुम, हम तुम्हारे कुछ मुल्क इसलिए आए हैं कि अंतुम कूनू मिसलना, तुम हमारे जैसे बन जाओ, तो हमारे जैसे बन जाओ। आज तक क्या हमारी शादी बुजुर्ग के तरीके पर नहीं, हमारी औरतें नाचती है शादी में, मुसलमान की लड़कियां शादी में नाचती है, अरे हमारा माल क्या आगे उसको बुजुर्ग, आज कहा सब हमारे पास है, नमाज पढ़ ली रोजादार का नहीं मुसलमान, न हमारे चेहरे में इस्लाम है, न हमारे कपड़ों में इस्लाम है, न हमारे खाने में इस्लाम है, न हमारी दुकान में इस्लाम है, न हमारी आंखों में इस्लाम है, न हमारे कानों में इस्लाम है, न हमारी जुबान में इस्लाम है, हमारे कानों में इस्लाम नहीं मेरे दोस्त, पूरा पूरा इस्लाम पूरा पूरा। एक मरतबा एक मुसलमान बहुत बड़े साहबी को जो गवर्नर थे उसको ईसाई भाषा ने पकड़ लिया, उसका मंशा ये था उसको मारना मन सकता कि इतना बड़ा जनरल और इतना बड़ा यानी दिमाग रखने वाला, अगर ये ईसाई बन जाए तो हमारा हमारा बहन बहुत बड़ा कम बन जाएगा, हमारा बहुत बड़ा जनरल हमको मिल जाएगा, उनको कहते डाल दिया और सब गया, तो दुनिया की कोई इनके दिलों में लालच दे रहा है कि आज ही हुकूमत का तुमको बादशाह बना दूंगा। अरे फरमाया कि आप पल झपकने की विद्या अगर तू मुझे इस्लाम छोड़ने को कहे और तू पूरी दुनिया को पूरी तेरे हुकूमत दे दो, इसके लिए भी मैं तैयार हूँ, इनके दिल में दुनिया की कोई कीमत नहीं, जेल में डाल दिया। अब इनको असल में फुसला कर बहका कर इनको यानी ईसाई बना, बादशाह टेंशन में था कि सोमवास कैसे समझाना, उसकी लड़की खूबसूरत जवान थी ईसाई की, तो वो यूं भी नंगी होती है सभी, उसने अपने पास कहा बाबा मैं दसरा हल कर रहे समझे, तो वो जेल में जहाँ ये साहबी थे ये जेल में अपने बन बन कर सबर कर समझे के लिए ऐसे अदाय कि ये फंस जाए मेरे साथ, जब गुना में मुबतला होगा तो फिर अल्लाह की मदद इसके साथ हट जाएगी और फिर हम जो चाहते हैं इंशाल्लाह हमारा काम होगा। उसने बहुत कोशिश की, रोजाना नए नए कपड़े बदल कर रंग बदल कर इन सहाबी को गुनाह में मुबतला करने की कोशिश की, लेकिन वो सहाबी इनकी जिंदगी इस्लाम था, आंखों में इस्लाम था, कानों में इस्लाम था, खलबत है, रात है, अंधेरा है, जवान खूबसूरत बच्ची और बन सोलकर इनके पहलू में बैठी हुई है, लेकिन आप झपक कभी उसकी तरफ देखने के लिए तैयार नहीं है। बहुत कोशिश करने के बाद वो थक गई, ये इस्लाम था मेरे दोस्तों को, और वो लड़के खुद इस्लाम में दाखिल हो गए, इससे वो बहकाया करते थे भाई दोस्तों को, तो ये इस्लाम हमारी जिंदगी में आ गया। तो सहाबा जहाँ चले जाते थे कि तो हमारे जैसा हो गया, क्यों? मेहनत करके इस्लाम को पूरा अपनी जिंदगी में दाखिल किया, और कुरान हमें इसका हुक्म भी दे रहा है ए आई और लदीना आमनो फुलो फिस्सिल्मी काफ़ा, पूरे पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ, तुम्हारे कारोबार में, तुम्हारे बाल बच्चों में, घर में, तुम्हारे हर अमल के अंदर में, तुम्हारी माशर और तुम्हारे मामला और तुम्हारे सब के अंदर में इस्लाम पूरा पूरा जाए, और कामयाबी दिल में और इस्लाम में है। समझे नहीं, ये चार महीने लगाने का मकसद ही है, ये बीरून जाने का मकसद ही यही है कि दीन हमारी जिंदगी में आ जाए, हमारी जिंदगी में दीन आ जाए, ये दीन को जिंदगी में लाने की मेहनत है,
اللہ نے عطا فرمائی اس امت کو, اس امت کے نبی آنے والے نہیں ہیں, اسی لیے تو دن کی محنت باقی ہے, اسی لیے تو دن باقی ہے, ورنہ 1400 سال ہو گئے بھائی لوگوں کو, کوئی نبی نہیں ہے تو آج تک عیسیٰ علیہ السلام کی دنیا سے, وہ بنی اسرائیل کے آخری نبی ہے, اس کے بعد ہمارے نبی تو بالکل نبیوں کی آنکھیں کڑی ہے, وہ بنی اسرائیل کے آخری نبی تھے حضور کے زمانے میں, اور عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں 571 سال کا فاصلہ, 571 سال کا فاصلہ, کوئی نبی دیا ہے علیہ السلام پونے 600 سال تک, عیسیٰ علیہ السلام کے بعد اور ہمارے حضور کے زمانے پونے 600 سال تک کوئی نبی نہیں آیا تھا, تو پونے 600 سال میں بکتوں میں پوری دنیا میں بے دیری, جہاں شرم زنا, ننگے کپڑے نکال کر مکئی کو لگا تھا وہاں پر, یہ حالت تھی بھائی دوستوں, پونے 600 میں نبی نہیں آیا تھا, لیکن حضور جب تشریف رہے تو آپ دنیا سے تشریف لے گئے 33 سال محنت کر کے, آج 1443 سال چل رہا ہے, تقریباً 1450 سال ہو گئے, لیکن الحمدللہ دن بات نہیں مغرب ہے, افاد ہے, ہزاروں لاکھوں نے رمضان کے اندر میں تراویح سنائی اور سنی, سنائی کہ نہیں سنائی, الحمد للہ واقعی گزار کے اسلام پاک دین کی محنت دی اس امت پر اللہ تعالیٰ نے, لیکن آج میرے تمہارے گھر میں جو بے دینی ہے اور دین کی کمی ہے ہماری عورتوں کے اندر میں, ہمارے بچوں میں, یہ ہماری محنت کی کمی کا نتیجہ ہے, ہاں تو اس محنت کو تو اللہ کے نبی ہمیں ذمہ داری دے کر گئے ہیں, اور اللہ نے بھی قرآن میں ہمارے ذمہ اس لیے تو کہا اور حاضری سمیری ادعو الى الله على بصيره انا ومن تبعني, نبی جی اپنی امت کو کہہ دو اللہ اپنی امت سے اللہ اپنے نبی کے ذریعے کہہ رہا, قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيره انا ومن تبعني, نبی جی امت کو کہہ دو کہ یہ راستہ میرا ہے جس میں اللہ کے بندوں کو اللہ سے ملانے کی محنت کرتا ہوں, اللہ کی طرف بلاتا ہوں, یہ میرا راستہ ہے, اور میرے کلمہ پڑھنے والے میرے اتباع کرنے والوں کا کام بھی یہی ہے, ہمارا کام بھی یہی ہے, اللہ نے بتلا دیا نبی کے ذریعے سے کہہ رہا, قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيرة انا ومن اتبعني فسبحان الله وما انا من, صاف قرآن کہنا ہے میرے دوستوں, اس لیے ہم کہتے سر تو سب کے واقعات بیان کیے, اب بھائی دوستوں بزرگوں ہماری محنت کی کمی کی وجہ سے کام کو ابھی تک ہم نے کام نہیں کرنا ہے, حالانکہ یہ تو پورے ایک ضلع کا مکھن ہے اور سب سے ہمارے پرانے ساتھی ہیں, اس کا کیا بتا, زیادہ قربانی دینے والے, ہر تقاضے پر چلنے والے, اچانک کے تقاضے پر چلنے والے مجمع کو برا نہیں کہتے, ایسے مجمع کو برا نہ کہتے, زیادہ قربانی دینے والے ہوئے تو سمجھے کہ نہیں, آپ کے ذریعے سے نمن کتنے نئے نئے شادی اس کام میں, اس لیے ہمیں اپنی ترتیب پر باقی رکھنا ہے, یہ کام کو موت تک کے لیے کرنا ہے, ایسا نہیں ہے کہ ایک مرتبہ میرے کے سفر ہو گئے تو 3 مہینے 4 مہینے لگے بس سارے ملے مل گئی, نہیں ملے دوست, ہر سال کے 4 مہینے لگو, زندگی تھوڑی سے ہے, 70 سال کی زندگی ہے, موت تک کرتے جاؤ اپنی محنتوں کو بڑھا دے جاؤ اور بدلا اللہ آخر میں دیں, اس لیے اپنے سر کی آواز نہیں دیتی تھی, اپنے آپ کو تھک کر رہے نوح علیہ السلام 950 سال اللہ کے بندوں کے پاس جا رہے اور وہ دھکے دے رہے, بات سننے کے لیے آپ کام کو نہیں چھوڑیں گے, یہ تو دل کی ذمہ داری ہے, سنے نہ سنے میں تو اپنا کام کرتا رہوں گا, بہت تک حضرت نوح علیہ السلام نے یعنی اس کام کو کیا, اس طریقے سے بھائی ہمیں موت تک اس کام کو کرنا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری وقت میں فاطمہ کر دے, آج کے بعد اب تمہارے باپ کو ہمیشہ کے لیے رہا, یعنی موت آ گئی بس ہمیشہ کے لیے رہا, آپ کو موت تک چین سکون اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں تھا, امت کا غم اور امت کے لیے آپ مالی مالی پھر رہے تھے, آخری وقت میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری بیمار ہے کہ بستی میں نہیں آ سکتے تھے, ایسے حالت میں بھی حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جماعت کو روانہ کیا, اللہ موت کے وقت بھی جماعت کو روانہ کیا, سمجھے جماعت رک گئی
अभी वो जमात गांव से बाहर गई होगी और खबर पहुंच गई अल्लाह के नबी जैसे तस्वीर ले गए, आप चल रही है आपका विशाल हो गया, तो वो जमात रुक गई वापस आ गई। अरे उसमा रजी अल्लाह की जमात वापस आ गई, उसको का हालात मैंने कहा ऐसे हालात बिगड़े हैं, साहबा पहुंच रही औरतें रो रही है समझे करे थे, और चारों तरफ सारा 2 लाख की फौज लेकर हिरक ला रहा है। ऐसे वजह में सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला ने क्या किया, अलग अलग किसी साहबे को सब सहबाए कह रहे थे अजवाजे मुतहरात हमारे भाई हैं, हुजूर चले गए इनको सदमा है, पूरी उम्मत रो रही है, उम्मत को सदमा है, अरे दीवाने रो रही है, जिंदा रो रहे हैं हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर समझे। तो अभी आप उसामा की जमात को रवाना न करें, अभी जरूरत पड़ेगी क्योंकि अगर 2 लाख की फौज अगर मदीने पर चढ़ाई कर रहा है इसलिए यहाँ आदमियों की जरूरत पड़ेगी, फौज की जरूरत पड़ेगी, उसामा की जमात को रवाना न की जाए। अगर उमर बेला जैसे की राय भी यही थी और सारे साहब, लेकिन सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ज्यादा कुर्बानी देने वाले, पूरा माल पूरी जान के कुर्बानी देने, वो हुजूर के बंशा को समझते थे, हुजूर अल्लाह के दीन के लिए अल्लाह के नबी के घरों में फाते रहे, अजवाजे मुतहरात भूखे उनके घर में चूल्हे नहीं जले, अल्लाह के दीन के लिए समझे। अबू बकर सब बर्दाश्त कर सकता है, जमात तो हर हाल में रवाना का होकर रहेगी, हाँ जमात रवाना होगा, अल्लाह अबू सदी सुबह की जमात को रवाना किया, इन हालात में रवाना किया, और अल्लाह तआला ने इस जमात को रवाना करने की बरकत से सारे हालात को अल्लाह तआला ने नॉर्मल कर दिया, अल्लाह तआला ने इसलिए भाई दोस्तों अल्लाह तआला ने हमें इस काम के साथ निस्बत रखा, बहुत बड़ी निस्बत, बहुत बड़ा मौका है आखिरत में, बहुत जैसे अल्लाह के नबी ने सिद्दीक से कहा आखिरी वक्त में कि भाई मैं सबके एहसान का बदला दे चुका हूँ, अबू बकर ने दीन के लिए वो कुर्बानी दी है, पूरा माल पूरा चंद लगाया है, अबू बकर के एहसान का बदला अल्लाह आखिरत में अता फरमाएगा। नबी की आवाज क्या थी, सारे नबी के वो नबी से कुछ नहीं मांगते थे, समझे इन अजर या इल्ला अला रब्बिल आलमीन, बस हमको बदला अपना आखिरत में, इसलिए मेरे मोहतरम दोस्तों हम भी अल्लाह के बदले से कुछ नहीं चाहेंगे, हम तो अपना मान अपनी जान लगाएंगे कि ये हिदायत पर आ जावे, समझे ये हिदायत पर आ जावे, ये नौजवान हिदायत पर आ जावे, ये बस्ती वाले हिदायत पर आ जावे, हमारा फिक्र ये हो भाई दोस्तों, वरना दुनिया दुनिया तो लोगों के पास भी है, बदलियों के पास भी है, बदलियों के पास भी दुनिया, दुनिया में दुनिया की कोई कीमत नहीं है, दुनिया का जाना बड़ा मकान बन जाना और सभी छोटे कारोबार से बड़ा कारोबार बन जाए ये कोई कामयाबी की निशानी नहीं है, कामयाबी की दिशा ये कि तू अपनी फैक्ट्री को अल्लाह के दिन पर कुर्बान कर दे और तू अपने बाल को अल्लाह के दिन पर लगा दे और तू अपने 7 बच्चों को अल्लाह के दिन के लिए शहीद कर दे, ये तेरी कुर्बानी है और ये हमारी शहादत की चीज है। यदि ये दुनिया जमा हो गई तो भाई माशाल्लाह तबलीग की बरकत है, मेरा कारोबार बढ़ गया, दुनिया की हैसियत क्या है अगर बढ़ गई, क्या हैसियत है, अल्लाह के नबी की बात है, अल्लाह के नबी हमने इसको सर पर, हमने गूबर को सर पर चढ़ा लिया है, गूबर के पोटले को वो हमारा कसूर है, बोला अल्लाह उसकी कीमत बता रहे हैं, अल्लाह के नबी पूरी दुनिया की कीमत बता रहे, पूरी दुनिया खाली कच्छ के रुपया नहीं, कच्छ का सोना चांदी नहीं, पूरे पूरे हिंदुस्तान का नहीं, पूरी दुनिया का माल सामान सोना चांदी पूरी दुनिया की कीमत अल्लाह रसूल के दीगा में कितने बोलो बोलो कितनी बताई, मच्छर का पर मच्छर भी है इसमें है मच्छर वो छोटे पर वाला, ये अल्लाह के नबी कह रहे हैं, ये मजाक नहीं है हकीकत है, मच्छर के पर के बना फिर भी पूरी दुनिया पर की बात नहीं है, अगर तुम्हारे पास 50 करोड़ रुपया है ये मच्छर के पर में से तुम्हारे पास कितना है बताओ, ये मच्छर का पर तो पूरी दुनिया अमरीका अफ्रीका पाकिस्तान बंगला रिया डॉलर बॉलर सब सोना चांदी, और ये बच्चों तुम्हारे पास 50 करोड़ रुपया है, 50 करोड़ अभी तुम्हारे जेब में, तो इस मच्छर के पर में से कितना हिस्सा है बताओ, कितना है
इसका ऐसा हो सकता पूरी दुनिया भी तो बहुत है पूरी दुनिया भर मतलब कि इसकी कोई कीमत नहीं कोई कीमत ये 5 करोड़ रुपया एक गिलास की कीमत पानी की कीमत नहीं बनती इसकी मिसाल दे दो चलो ये 5 करोड़ वाले इनकी मैं सब दोस्तार सब जंगल में जा रहा है ओ कच के रन में जा रहा है गाड़ी कैंसर सब कैंसर कहीं पानी था पानी खत्म अब कहीं इधर नहीं जा सकते इधर नहीं जा सकते अब एक दिन हो गया दो दिन पानी पी हुए तड़प रहा है ये जान निकल जाए ये जान निकल जाए समझे और फिर एक आदमी पानी लेकर आया कि भाई देख ये 5 करोड़ अगर दे तो मैं तुझे एक गिलास पानी दे दूंगा क्या करोगे 5 करोड़ एक गिलास अरे तो बंद करे आप और बैठो सुबह तो अपने हर तो एक कलर को घर से और बोलिए बची रहे हैं ना 5 करोड़ मारा थे तो बोलो वो 5 करोड़ जान बचाने के लिए देगा कि नहीं देगा दिया लो कितनी कीमती है मेरे भाई की कोई कीमत नहीं एक बादशाह ऐसे मरा था वो तो बादशाह के साथ खजाने होते तो दरवाजा रूम फिर दो मतलब बादशाह अपने देखने के लिए मेरा खजाना देखने के लिए सब रूम खुलते दरवाजे गया और उसका वजीर था उसके बाद भी चाबी रहती थी उसने समय का बादशाह को भूल गया है तो उनके सारे गैर बंद करते बंद कर दिए वो खजाना इसका सारा पड़ा है मुल्क का सोना पर ढेर जमा दिया और वो बगैर पानी के वही ढेर हो रहा है तब से निकल गया था कि अगर मुझे बच्चा दो तो मेरा खजाना एक पानी की पूरी दुनिया से चला गया समझे क्या कीमत थी बोलो क्या कीमत थी तो ये खजाना जब एक पानी गिलास के लिए तो हमको मार रहा है तो भाई दोस्तों जहन्नम के अजाब से बचा सकता है दुनिया की कोई कीमत नहीं मेरे भाई दोस्तों बोलो हमारी शहादत की चीज है कि हमारा माल अल्लाह के दिन पर लग जाए और अल्लाह ने इसको खरीद लिया है हाँ इन लोगों अश्तरा बिन मुमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन लहुम जन्नत बंधु की मानदार को ईमान वालों के मानदार को कि तुम लगाओ मेरे मर्जी के मुताबिक मेरे दिन पर लगाओ इसके बदले में मैं तुमको जन्नत दूंगा ये हमारा तुम्हारा सौदा इसलिए भाई दोस्तों सहाबाई किराम ने अपना माल अपनी जान अल्लाह के रास्ते में लगाई अल्लाह ताला ने भाई दोस्तों बोलो पैदा फरमा कर नहीं करेंगे तो पूछे जाएंगे ऐसा नहीं है हदीस में है कुल्लुकुम राइन और कुल्लुकुम मसूल तुम में से हर एक जवाबदार है जिम्मेदार है और कल कयामत के दिन उससे पूछा जाएगा हमारे पर घर में दिन गया हमसे पूछा जाएगा अगर हम हमारे खानदान के जिम्मेदार हैं हमसे पूछा जाएगा अगर हम गांव के जिम्मेदार हैं गांव की बेदीनी के मुताबिक हमसे पूछा जाएगा कि तुम्हारे गांव में 100% घर घर की मुलाकातें करके दिन क्यों नहीं पहुंचाया तुमने वो कुल्लू को बुलाए व कुल्लू को मजबूर उठा रही रहती इसलिए भाई दोस्तों बोल इसीलिए तो फरमाया हदीस पाक अगर एक काम को छोड़ दोगे अगर तुमने इस काम को छोड़ दिया तो किया तो क्या नहीं किया तो क्या और हदीस में क्या है अल्लाह के नबी फरमा दे फिर तुम अल्लाह से दुआएं करोगे अल्लाह तुम्हारी दुआएं कबूल नहीं अरे हमारी दुआ इसलिए कबूल नहीं अल्लाह से सवाल करोगे अल्लाह तुम्हारे सवाल कबूल नहीं करेगा अगर जालिम कोई दुश्मन तुम पर मुसल्लत हो गया तुम्हें तुम पर जुल्म कर रहा है और तुम वजीफे पढ़ोगे दुआएं मांगोगे दुआएं तुम्हारी कबूल नहीं होगी और अल्लाह मदद नहीं करेंगे क्यों कि अल्लाह ने जिस मकसद के लिए तुमको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पैदा किया उस काम को तुमने छोड़ दिया अपनी ड्यूटी को हमने छोड़ दिया है अपने काम को हमने छोड़ दिया है काम से अल्लाह का मौका बता कर पाते हैं इसलिए भाई दोस्तों हम जुड़ने का मकसद ये है कि भाई जुड़ वाले में आगे बढ़े ताकि उम्मत हमारे पीछे आती रहे और थोड़ी सी जिंदगी है भाई दोस्तों बात सूखे हो गए कमर ने कितना जीना है इसलिए अब तो हमें हमारी मेहनतों को बढ़ाना है करते करते हम बढ़ जाए अल्लाह के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने भी तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुने होंगे
ये मनोमय सबसे पहले हमें कहते हैं कि भाई करते करते बढ़ना है और बढ़ते बढ़ते करना है। जैसे गंगा के नबी सब ने मौत के वक्त भी हजरत गुस्सा मांगी, जमात को रवाना किया, समझे कि नहीं, हाँ तो छुट्टी है, फिर हमेशा के लिए छुट्टी, जाओ गंगा पे फिर चले जाओ, फिर जन्नत में न कष्ट है न चार महीने है, न बीरून है न अंदरून है, न नमाज है न रोजा है, समझे, वहां तो फिर ईमान होगा और टीका होगा, बस ईमान और टीका और खाओ पियो मजा करो, क्यों करके तुम दुनिया में आए, करना अभी है, हाँ जन्नत को अगर तुम एक कहो कि अल्लाह मुझे चिल्ला जाना है वरना मना करेंगे, जन्म में तुम कहोगे अल्लाह मुझे नमाज पढ़नी है, तो नमाज का बहुत पाबंद हूँ, तो अल्लाह तला क्या कहे, हम मेहमान से काम नहीं लिया करते, आपके घर आपकी बहन आई तो बहुत दिनों के बाद आई, बहुत सालों के बाद आई तो और उसकी काम लोगे तुम उससे, बहन से काम लोगे, पहली बार घर साफ करते हैं अपने कपड़े भी धो दे, कैसा कहूँ, बहुत दिल की बात है, मेहमान से काम नहीं लिया जाता, सब्जी के लिए सब्जी, जन्नत पे भी खाओ, वो ईमान वाले के लिए तो बना ही है, ईमान वाले के लिए, लेकिन शर्त है भला सरी इन्नल इंसान लफी खुश इन्नल लदीना आमनु वामिलु सालिहाति वतवासौ बिलहक वतवासौ बिसब्र, काम करो चाल जन्नत पे चले जाओ हमेशा के लिए, कामयाबी है तुम्हारे लिए, ऐसा बदला जैसा फरमाएंगे कभी खत्म नहीं, ऐसा ईमान आमनु वामिलु स्वालिहाति لهم جنات تجري من تحتها الانهار ذلك الفوز الكبير, ये कामयाब ईमान वालों अल्लाह जन्नत देगी, लेकिन यहाँ कुछ करना है समझे के लिए, वहां भी कुछ नहीं करना, वहां कुछ नहीं करना, यहाँ करना है, जो है वो लगा दो, जो है वो लगा दो, और बच्चों को भी लगा दो इसमें, अरे बच्चों को दीनदार बनाओ, दुनियादार ना बनाओ, दीनदार बनाओ के बनने के बाद भी हमारी ये औलाद हमारे लिए सदकिए जारिया बने, माली बनाओ, आबिद बनाओ, ताई बनाओ, कि तुम्हारे बनने के बाद भी ये दिल की मेहनत करते रहे और सारा सवाब तुम्हारी कब्र पर आए, और मुकद्दर की दुनिया तो उनके पास आएगी आएगी, इनकी मुकद्दर की रोजी है, खुदा की कसम कोई एक लुकमा कम नहीं कर सकता है, उनकी मुकद्दर की रोजी खाए बगैर उसकी मौत नहीं आ सकती है, इसलिए हमें फिक्र करना है इनकी दीनदारी की, और रोजी तो खुद लेकर आना है, हमारे 10 बच्चे हैं तो हर आने वाला बच्चा अपना राशन कार्ड लेकर आता है, अपना राशन कार्ड लेकर आता है हर बच्चा, हमें तो इसके दीनदार बनाने की फिक्र करना है, इस बच्चे को दीनदार सिखाओ, दीन सिखाओ, हाँ मेरे जमाने में आज तो 50-60 साल के हो गए, अभी तक 2 रकात ऐसे हमने नहीं पढ़ सीखी कि 2 रकात पर हमारी रोटी का बसा, कि आसमान से रोटी आ जावे, हमारे अभी तक हमने नहीं सीखी, इसलिए कहते हर साल 4 बजे अल्लाह से ताल्लुक पैदा हो जाए, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह अभी दिल्ली में सोए हैं हुजूर, ये बच्चे थे छोटे, जब बदल से दाखिले का हो गए, 5 साल का बच्चा जब बदल दाखिले करता है तो बाल वक्त है, तो माँ बाप ने दीनदार थे अल्लाह वाले थे कि अपने बच्चे को ईमान सिखाना, और फिर मदरसे में भेजे, 5 साल के बच्चे को अभी तो 3 मरतबा हमने 4 महीने लगाए, सरे पाचा भी ठीक नहीं हुई है वाली को, समझे, और क्या माशाल्लाह मैंने 3 मरतबा 4 महीने लगा दिए, तो अब ये खाया खुद को जो बदतक मारे जाने का अपने सवाल है, बेफिक्र हो इसको मैं ईमान सिखाती हूँ, क्या बताए ईमान सीखे, अल्लाह से ताल्लुक और फिर नमाज के जरिए से ये बच्चा अपने मसाइल खुदा से हल करे, दुनिया वालों के सामने सवाल ना करे, मांगे तो खुदा से मांगे, मैं सो अल्लाह वाला बोला, 5 साल का बच्चा, 5 साल अब बदल से भी जाने लगा, अब बदल से छुट्टी भी घर गया, तो अभी खाना बेटा खाना था, उनको भी अल्लाह के दिया थे, तुमको भी अल्लाह ने, थोड़ा ऐसा करो वजू करके नमाज, 5 साल का बच्चा कैसा वजू, उसकी कैसी नमाज, मौत सिखा रही, ईमान सिखा रही है, समझे, किया वजू के बड़े अल्लाह से मांगो,
کہ اللہ میرے کو کھانا دے دے. ابا نے وہ الماری میں کھانا رکھ دیا تھا, دیکھو کہ کھانا ہوگا, دیکھا الما تو وہ کھانا مل گیا, کھانا کھا لیا, دوسرے دن ملتا پھر. اب بچے کا اندر میں ایمان بڑھ رہا ہے, یہ سمجھے کہ میرے نماز کے ذریعے سے اللہ مجھے کھانا دے رہے ہیں. اب یہ سب باتیں کر رہے ہیں, یہ میرے اکیلے کو وہ اللہ دے رہے کہ سب کو, ارے اللہ سب کو دے رہے, ساری مخلوق کو اللہ تعالیٰ کھلا رہے ہیں. اس طریقے سے بچہ روزانہ مدرسے سے آتا, وضو کرتا اور دو رکعت پڑھ کے اللہ اللہ کھانا دے مانا کہتے. ایک بار وہ سیکھا نہیں تھی, ایک بار تو ہم آئے گئے اپنے رشتے داروں کے یہاں چلی گئی, چھٹی بھی مل گئی باتوں باتوں میں, عورتیں جب باتوں میں لگتی ہیں باتوں باتوں میں, بہت دیر ہو گئی اور نکل گیا, چھٹی مل گئی. ارے اتنی دن کی محنت دن بیکار جا رہی, میں اپنے بچے کو اللہ سے رہنا سکھاتی ہوں, ایمان سکھا رہی ہوں. آج کیا ہوگا, ماں روتی ہوئی دعا کرتے ہوئے گھر آئی تو لال تو سو گیا, اور ماں تو ماں ہے, یہ پانچ سال کا بچہ مدرسہ ہے, وہ کب گیا ساس سو کہا تو میں نے کھانا رکھا نہیں تھا, اٹھایا ماں نے کھانا دے دیا, اٹھایا وہ سب پیار کیا بچے کو اور کہا کہ بیٹا کھانا, امی کھانا تو میں نے کھا لیا, تو میں تم رہی تھی اس کو, میں نے وضو کیا اور میرے دو رکعت پڑھی اور اللہ سے مانگا, اور امی امی آج تو کھانے میں وہ مزہ تھا کہ آج سے جو کھانے میں مزہ نہیں تھا ایسا اس کو کھانے میں مزہ. اور پانچ سال کے بچے نے آسمان سے اپنے مدرسے سے اتر رہے ہیں, یہ اس میں بات تو وضو بڑے بہت بڑے آج آپ پتہ بختیار کاکی کہتے روٹی کو, کاکی کے میں نے روٹی کا نام ہی پڑ گیا خواجہ فخر بختیار کا کے نام سنا رہے. یہ تھے پانچ سال کے بچے کو اللہ کے قدر ابھی تو ترتیب پڑھنا ہے, میں آج ہم نہیں سیکھے, یہ سیکھنا ہے, یہ بھی سیکھے ہم نہیں سیکھے تو ہر سال کے چار مہینے جب تک اللہ سے تعلق پیدا نہیں ہوگا, میرے دوستو اللہ کے پاس جانا ہے اور اس کے پاس سب کچھ ہمیں لینا ہے سمجھے گی. اسی لیے سب سے پہلے ایمان ہے, ایمان ہے, اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا, ایمان تو اصل جڑ ہے اسلام کی, اللہ کو پہچانو, سارے کام اس کے لیے کرو بھائی, دنیا تو کچھ نہیں ہے, یہ سب مخلوق ہے, اللہ کے بغیر کچھ نہیں کر سکتے ہیں میرے دوستوں, صرف اللہ کی ذات پر نہیں کرنے والی ہے, اس لیے یقین اللہ کی ذات پر ہمارا آ جائے. اسباب پر دکان پر بیٹھتے ہوئے بھی اللہ کو یہ بات, اے میری دکان جس کو تم چار مہینے کے نہیں چھوڑ رہا ہے, یہ دکان تو کھلنے میں میری محتاج ہے, تو میری دکان مجھے روزی کیا دے گی, روزی تو اللہ کے ہاتھ میں, جب تیرے بغیر تارا نہیں گھڑ سکتا دکان کا اور تو جب تک بیٹھنے والا چل نہیں سکتی تو یہ تیری گردان, تو کھلنے میں تیرے محتاج ہے تو وہ تجھے روزی کیا دے گی, سمجھے. ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها, زمین پر جتنی جاندار ہے اللہ خود کہتے ہیں سب کی روزی میرے ذمہ ہے, میرے ذمے میں نے پیدا کیا, میرے پورا مندر بھی رہے گا اور میرے غیر اللہ کی پوجا کرے گا, پھر بھی میں اس کو دنیا میں تو روٹی دے دوں گا. ہاں اللہ تعالیٰ بے ایمانوں کو بھی روٹی دے رہے ہیں, شرمنوں کو بھی دے رہے ہیں, سب کو اللہ تعالیٰ دیں گے بھائی دوستوں, اللہ کے ذمے بھی روزی. اس لیے ہمیں فخر سے نہیں ڈرنا, شیطان ہمیں فخر سے ڈراتا ہے, سمجھے, شاید اسی لیے بولا میں ان چیزوں کو, جو آدمی اللہ کے راستے میں جب نکلنے کی تشکیل ہوتی ہے نا تو ان چیزوں کو بہانے بناتا ہے, ان چیزوں کو جو قرآن بیان کر رہا ہے, قرآن کیا کہتے ہیں, قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. یہ بہانے ہم کرتے ہیں, ماں باپ نہ کیسے گھر والے مانتی رہتا ہوں, گھر والے مشورہ کروں تو چار مہینہ رہتا ہوں, گھر والے اور گھر والے سے مشورہ کرتا ہوں, سمجھے گا گھر والی ہوگا میں شوہر سے مشورہ کرنا, لیکن یہ میں چار مہینے تشکر میں بچے گہرے پوچھوں گھر والی رضا الگ
यही तो रुकावट बनते हैं। आबाओ अजवाज अभी तो बेटा बात दौर से बिल्कुल पूर्ण पालन है वहां चाबी का दौर चार महीना दौरे ढीला कर दिया बाप को कभी बाप बच्चे को ढीला कर देता है समझे कर दिया हाँ खानदान वाले आज तो छेड़ो ने फर्तव्य है चेली तो बाल बच्चों ने मार कर दो हमने ताला दिया कि खानदान वालों ने ये सब आएगा और इसकी वजह से जाके रास्ते की मेहनत पर ये आदमी गिरा पड़ता है समझे कर दीजिए हमें कभी ये खतरा होता है उसको कि यार बड़ी मुश्किल से दुकान को जमाया है चलाया है अब चल रही है अब फिर जाऊंगा तो यार अब क्या होगा अति जा रहा तुम तब शव न कसादा वो मसा गिरो तब भव न बेहतरीन नया मकान है और सब प्रॉब्लम ना बेहतरीन बने दूर तक हर रूम में पहले ऐसी लग रही है अरे इसकी मोहब्बत दिल में आ गई ऐसी गर्मी के अंदर मजहब तुम चिल्लाए तुम कहते हो मोहब्बत आ गई याद रखना बाप हो गए माँ हो गए कुछ भी हो अल्लाह रसूल से ज्यादा मोहब्बत आ गई और तुमने अल्लाह रसूल के हुक्म को तोड़ा और जब दिल का दखल हुआ जिहाद फी सबीली दिन का तकाजा दिन की मेहनत का तकाजा आया उस वक्त तुमने इन चीजों को बहाना बनाया कि ना कैसे नई दुकान ना कैसे तुमने नवी नवी दुकान बदल को लगा दी समझे के लिए समझे तो अगर इसको हब बना दिया तो फिर अल्लाह क्या कहते अल्लाह अल्लाह क्या जवाब दे दो अगर ये किया तुमने नहीं निकले अल्लाह रसूल के हुक्म को तोड़ा क्यों क्या हब इसको समझ दिया तुमने तो फिर अल्लाह क्या कहते हैं मुझे तो मेरे हुक्म तोड़े मेरे नबी के हुक्म तोड़े और दिल के तकाज़ों को सुने एक अपील का मसला था उस पर अपील कोई नहीं था अच्छी तरह से तेरे चीने नहीं लगे तेरी जिम्मेदार तेरी खुशामद कर रहे अल्लाह के वजह 10 आदमी का सवाल है इनकी जिंदगी का सवाल है इनके दिन का सवाल है अल्लाह के वजह फरमा तैयार नहीं तैयार समझे कि नहीं समझी अब तुम अब इंतजार कर फदर अब्बास हो हत्ता याती अल्लाह भी अमने मेरे ऑर्डर का तो इंतजार कर और हम तुम्हारे काम नहीं बनने देंगे अल्लाह ला यहदिल कौमल फासिकीन इनको अल्लाह ने फासिक कहा तुम्हारे काम नहीं बन गए काम बना तो माने तेरे बाबा का उद्देश्य करता है कि दुकान के बारे में दुकान यार हमने रेवेन्यू चालू कर दो अरे कुछ दस रेवेन्यू तो रुस्वत है दुकान का चलना का नफा नुकसान तो मेरे हाथ में है जा बच्चा तू इसमें नुकसान डालना तो मेरे हाथ में नफा डालना तो मेरे हाथ में ये सब खाली बात कर ले समझे कि तेरे असला तो अल्लाह के हाथ में किस ने मेरे मतलब दोस्त दिन का है अपने आप को आगे बढ़ाओ ये भजबा अगर आगे बढ़ गया तो पीछे भजबा बढ़ा आगे बढ़ जाए कुछ बहुत आगे बढ़ जाए समझे इस तरह की तरकीब बनाना है और हर हाल में बनाना है हर हाल में बनाना है देखो ये घड़ी चलते हैं अब तो साइकिल खट खट वाली घड़े हैं घड़ी फिल्टर घर पे है खट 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 क्या बनता एक एक सेकंड पर तेरी जिंदगी कट रही है अभी अभी देर बोला अब फिर बोल रहा हूँ ये एक सेकंड हो गया ये एक सेकंड जिंदगी का वापस आ सकता है मेरे तुम्हारे एक एक सेकंड पर कह रही है घड़ी कह रही है कट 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 तेरी जिंदगी कट हम कब्र से करीब हो रहे मौका फिर नहीं मिले इसी तरह के नबी कहते मौत से पहले पहले अपनी जिंदगी की कदर कर बुढ़ापे से पहले अपनी अपनी इच्छा जवानी की कदर करते बीमारी से पहले अपनी सेहत पर तंदुरुस्ती की अब अस्पताल में पड़ा है घनश्याम दुआ कर लो और भागो थे जो पहली फुर्सत में चालू हो गया अब तो हालत थे कि बरी थे अब क्या गारंटी उसको बहुत समझाया बहाने करता था हाँ तेरे पेशर ऊपर बल पड़ते थे और अब तुझको जब पकड़ा है अल्लाह ताला ने अब तो खबर नहीं तू कितने दिन जिंदा रहा मचा अब तो किया जाती नहीं जाते कहते कि मचा हाथों से क्यों तो पहली तो सुबह चार बजे
लेकिन अब क्या गारंटी थी, इससे पहले पहले हमारे पास वक्त है, इससे पहले पहले हमारे पास वक्त है मेरे दोस्तों। अब क्या बोल रहा हूँ, ये जो लगाओगे, जो लगाओगे मान कर जो लगाओ जन्नत में उसके बदले में अल्लाह क्या इन जन्ना उसके बदले में जन्नत है, जन्नत है। इस दिवाजों से कुरान ने बना किया शोषण करने को बना, बाल माल नहीं है, माल जन्नत के बदले में अल्लाह ने खरीद है, तुम्हारा माल तुम्हारा नहीं, तुम्हारा के माल अल्लाह का है, हमारा है तुम्हारे पास करने वाले को पसंद नहीं करते, और जो बगैर जरूरत के जो खर्च करते बगैर जरूरत के दुनिया पर खर्च करते ये तो शैतान के भाई है। क्या कुरान की दूसरी का मसीह आया था वो इन नलबुबत दीनी ना कानो इखवाना शाया होते बगैर जरूरत के कोई जरूरत नहीं, दो मिनट चप्पल पड़े और नए दूसरे देख लिए उसको खरीद दिए, तो दो जोड़ी ऐसा पहनता है दो जोड़ी दो जोड़ी चप्पल बगैर जरूरत के खर्च कर नई चीजें की खरीद नहीं बाजार में क्या नई चीज खरीद लिए खा पका के ये फजूल करती है, इसको शैतान का उपाय कर। अरे इसको तो दीप पर लगा था तो ये तेरे आखिरत में जन्नत मिल जाएगी, इसलिए तो अल्लाह ने कहा फरमाया मैं यो खरीद अल्लाह कर्दन हसना, अल्लाह ने सब कुछ दिए दाम से कहते हैं वो मेरा बंदा है, अल्लाह को कौन उसी के पैसे देता है, बोलो अल्लाह को कौन करता है, अल्लाह हमसे कर्जा मांगते हैं, मैं यू खरीद अल्लाह कर्जन हसना, हसना कर्जन हसना का तो मैं इसको वापस जरूर करूंगा, और कितना ऊपर तुमको डबल ट्रिपल दूंगा कि तुम सोच नहीं सकते हो, इतना मैं आखिर में तुमको वापस करूंगा, कर्जे हसना दे सहाबा ने दे दिया, एक सहाबी को ये बोला कह रहे थे अल्लाह को जरा ने दिया अल्लाह बाग खजूर के बाग 600 दरख्तों का बगीचा था, कितना मादा राज्य हुआ 600 खजूर के दरख्तों का बगीचा था, अल्लाह के रसूल के पास है कि अल्लाह के रसूल जब आया सुनी अल्लाह हमसे गलत मांगते हैं, अल्लाह हमसे गलत कहा मन यू करें तो अल्लाह कर दे ना मेरे 600 दरख्त खजूर के है मेरे अल्लाह को दे दिया करम दे दिया, इसीलिए इसके बदले में अल्लाह क्या देंगे कहेंगे जन्नत में सबसे पहले जन्नत के फ्रूट अबू जरदा को अल्लाह के लाए, जन्नत के फ्रूट सबसे पहले अल्लाह अबू जरदा को खिलाएंगे, समझे कुर्बानी दो आप भी अल्लाह को अपना माल पेश करो, अपनी जवानियों को पेश करो, समझे कि नहीं समझे, काम आएगी मेरे दोस्तों काम आएगी, आखिरत बन जाएगी, दुनिया तो छूट जाएगी, और दुनिया तो एक दिन अल्लाह खत्म कर देंगे, आसमान जमीन को भी खत्म कर देंगे, सब खत्म हो गए, एक पैसा आखिरत में हमारे साथ काम आने वाला, एक तुम्हारा जमा किया रुपया कभी भी हमारे साथ नहीं आएगा, समझे कि नहीं समझे, इसलिए आज मौका है मेरे भाई कुर्बानी दे दो, सहाबा क्यों शहादत की तमन्ना नहीं करते थे, कहते थे हमारी आखिरत बच जाएगी, और शहादत अल्लाह क्या अल्लाह के दिन पर कट्टे में भरने में क्या अल्लाह का फरमा दे बच्चों को इस जज्बा का बारा बारा समझे कि हम अल्लाह के रास्ते में शहीद होने के लिए तैयार, समझे चार महीने मांग ले जाते हैं थोड़ी बार में कुर्बानी चाहिए जाती है, चलो भाई चार महीने तो थी मतलब आपकी बार थोड़ी बाल की प्रमुख के मौके पर फिर बाल की तस्वीर हुई थी कपड़ा से मुक्त नहीं बोलते थे, हाँ तबू के मौके पर अल्लाह के नबी जिसके पास जो लाओ सबने जेल लगा दिया, सिद्दी में पूरा माल लेकर आ गया जाकर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जेल पर, इसलिए मेरे दोस्तों दिन दुनिया से जा रहा दुश्मन ऐसी ऐसी चीजें मोबाइल इंटरनेट जिससे हमारे बच्चे जवान तबाह हो रहे हैं, हमारी जवान लड़कियों के अखलाक खराब हो रहे हैं, हमारे घरों में बेदीदी आ गई, हमारे बच्चे गलत देख रहे हैं,
हमारी औरतें गलत देख रही है, हमारे जवान बच्चा गलत देख रही है और उनके अखलाक खराब कर होने के लिए बड़े बुलंद हुए मोबाइल के जरिए से। और फिर मेरे हम भी सुने हैं मेरे कुर्बानी को बढ़ाना पड़ेगा। हाँ, जब आंधी आती है आंधी और बीच के आसमान हो गया लाल लाल, तो आप क्या करते हो? कभी अभी अभी आंधी चलेगी तो तुम घर की खिड़कियाँ दरवाजे खोल देते हो? बोलो क्या करते हो? अभी आधे घंटे में अंधेरे वाले हैं तो हम सब खोल देते हैं, घर में अच्छी ठंडी हवा आएगी, खोल देते हो? क्या करते हो तुम लोग? क्या करते? हम लोग तो बंद कर देते हैं, हमारे वहाँ तो बना सकते, हमारे यहाँ क्या है? तुम तो मैदानों में सोने वाले हो सकते खोल दो भाई, चंद्री बंद करते हो ना कभी सब घर बीच से भर जाएगा, लेकिन बंद करते हो फिर भी अंदर में घुस जाती है आती है। खुला रखे तो क्या होगा? चारों तरफ आदमी दीने की बात, नंगी लड़कियां जहां देखो नंगी, उम्र में नंगी, दीवारों पर नंगी औरतों की तस्वीर, साबुन पर नंगी औरत की तरफ, कपड़े पर नंगी औरत, जहां देखो नंगी औरत। ये है फितना मेरे दोस्तों बुजुर्गों, समझने के लिए समझे। अब ऐसे वक्त में तुम अगर अगर दिन की मेहनत को बढ़ाओगे नहीं तो हमारे घरों में दिल्ली का आग लग जाएगी। इसके लिए हम जिम्मेदार है, जहाँ है उससे आगे बढ़ने की कोशिश करो। लेकिन दो दिन के साथ छिड़े बाकी खुद कहो कि मैं इंशाल्लाह आई दो महीने में जो यानी हमें आईना मीडिया का बशर हमारे बनासकांठा में है ना सुबह मीडिया का, तो इंशाल्लाह उससे पहले पहले मैं अपने साथ चार महीने की दिमाग बनाकर निकल जाऊंगा। दो तीन साल दे इसको तो है कि बात को समझना और मैं अपनी कुर्बानी की तरतीब पर आ जाना। समझे अभी के दो मतलब चार महीने लगे हुए, आगे मेरे भाई बहन दोस्तों पूरी दुनिया भी दुश्मन जी पर पहले ये अफ्रीका के कितने मुल्क है वहाँ बेचारे गुर्बत है, वहाँ ईसाई तंत्र भी मेहनत कर रही है, तो वो लोग बेचारे दो पैसों के लिए तुमने दवा के पैसों के लिए अपने ईमान को छोड़ देते हैं। हमारी जमाते जाते हैं वो कलमा पढ़कर इस्लाम में दाखिल होते हैं, इसलिए मेरे दोस्त बहुत जरूरत है। अंदरून बिरून अंदरून वक्त लग चुका है तो बिरून इस तरीके से कि हम रहमतुल्लिल आलमीन की उम्मती है, हमारे नबी पूरी दुनिया के नबी थे, हम भी उनके उम्मती है, हम भी दुनिया का जो भी तकाज होगा वहाँ पर इंशाल्लाह दिन की मेहनत के लिए जाएंगे। इसलिए तुम में जिसके दो मरतबा चार महीने लग चुके हैं वो तो ये तय करे हर हाल में मुझे आइंदा बरस करने के मशवरे में हमारे इस बिरंगी दिमाग को हमें पेश करना है। हर हाल में पक्का इरादा करोगे, अरे हर जिले से बारह बारह जमाते जाते पूछो मरीज वगैरह को, समझे? अगर आपको भी तो अल्लाह तुमको भी दी, और ऐसा नहीं कि तुम्हारे पास पैसा नहीं है, किसी के जेब में पैसा नहीं होता है, वो तो अल्लाह की जात पर भरोसा करके जब बंदा खड़ा होता है अल्लाह सारे बसाए नजर। हमारे यहाँ गुजर से नजर जिसके आठ आठ हजार 10,000 कर खाए ये सब बारी साहब उसको कितनी बजे में दिन का सफर हुआ कितनी बजे, यही हमारे बुजुर्ग 8-10 लेकिन जब तय करते हैं अल्लाह आसान कर करके इनके साल साल गिरफ्त के लगे थे गुरु के साल साल गिर तो अल्लाह की मदद आती है। हम जिद नहीं कर इरादा करते नहीं, अल्लाह के दिन का तकाजा देकर तुम इरादा कर और मुझे हर हाल में जाना है, देखो फिर अल्लाह तुम्हें पहुंचा नहीं पहुंचे और अल्लाह तुमसे काम ले देगा। इसलिए तुम में से जिसके दो मरतबा तीन मरतबा चार महीने वीरू का सफर है वो तो अल्लाह की जात पर भरोसा करके खड़े हो जाओगे इंशाल्लाह। मैं वीरू के लिए चलो और खड़ा होता है खड़े होकर खड़े होकर बताओ खड़े होकर बताओ अरे खरगोश सोचो मत जिसके दो दिन पर खड़े होकर नहीं रहता प्यार करेगा तो इंशाल्लाह दूसरे भी करोगे सब समय सो मिलेगा तो प्यार करता है बोलो अल्लाह तुम्हारे बाल दान में इज्जत आबरू बरकत आ फरमाए आपके भी बाल दान में इज्जत पर और नेक औलाद अल्लाह ता फरमाए इनके नाम देखो मां साहब देखो और अपने ईद भाई को हुजूर का नाम देखो बनास का हमारे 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 जिले में आपको आना है पूरी तैयारी के साथ बोलो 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 मत सोचो मत सोचो मत सोचो अरे मैं सोचो आज कितने हमारे वसाना हम तमाम का आपकी बढ़ाते हो ना हमारे मन साहब बढ़ाते तुमको चार चार पांच पांच वर्मा होते हैं आपके मन करो अल्लाह पक्का इरादा करोगे तो अल्लाह देखोगे।
अंदर का आत्मा हर हाल में जाना है, अगर अंदर भी देखा ना मुझे भी भेजना है समझे। हाँ आपको अपनी दादी के साथ अल्लाह साहब के जैसा घुमाना है अल्लाह ऐसा मामला करते हैं। बोलो बोलो खड़े हो जाओ, खड़े हो जाओ मेरे भाई, मत सोचो ओ बोलो भाई मत सोचो, आप आगे बोलोगे काम आगे बढ़ जाएगा। काम आगे नहीं बढ़ता इसलिए कि हम आगे नहीं बढ़ते। काम की हिफाजत अल्लाह हमारे जरिए कर रहे हैं, काम को आगे अल्लाह हमारे जरिए आपको जरिया बनाया है। ये कुरान का रब इन जिक्र में ज्यादा हो रहा है, कुरान को हमने उतर दिए हमने और हम उसकी हिफाजत करेंगे। बोलो बोलो, अरे बोलो भाई परेशान करो, इलाजा करो और दूसरे भी करो। दो मरतबा जिसके चार महीने तीन मरतबा लगे क्या सोचते, किसके लिए पैसे जमा करते, ऐसे पैसे तो जाहिर है कि मरतबा मामूली बीमार है लाख रुपया दवा खाने में चले बात समझिए। हाँ मतलब कब सफर हुआ था मरना जी वाले बोल रहा पक्की बंद कर अल्लाह ले जाएंगे। अरे बोलो हर हाल में जाना है ठीक है, वो हमारी जुबान पर ये नहीं आएगा मैं नहीं जा सकता, आप एक भी नहीं जा सकते। हुजूर अल्लाह ने हुजूर की उम्र पे पैदा किया है तो आप जा सकते हैं कर सकते हैं भाई। और बोलो और बोलो और बोलो भाई और बोलो, हम ना बोल रहे इससे पहले आप बोलो, हमको बोलवाना पड़ेगा फिर आप बोलो तो अच्छा। अरे बोलो मेरे भाई बोलो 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 बोलो, आपकी क्या दृष्टि पे तो मैं तो चार महीने लगे बोलो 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 कितने हमारे और आपका पांच सौ लिखा अपनी सारे समय पे खड़े हो जाओ भाई। हाँ अल्लाह खोफ देंगे लगाने से देते हैं। अल्लाह की तरतीब इतनी पे खर्च करोगे माल बढ़ता है और सूद सूद पैसे ज्यादा के माल बढ़ता है। अल्लाह की जमीन ये हकुल्ला वायुर भी सदको ये अल्लाह के रास्ते में तुम्हारा पैसा लगेगा और अल्लाह बरकत दे देगा ज्यादा होगा। बोलो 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 क्या कहते हैं जी साहब क्या कहते हैं अब्दुल मजीद भाई जिंदा वाले कहा है अब्दुल मजीद भाई आपकी क्या गलती है उस लोग आप कहा गए पूछ के दो महीने लग गए दो हजार चार महीने चार महीने लगे दूसरे लगे कि तीसरे दूसरे लगे दूसरा तो क्या हो गया तीसरे जब अभी तीसरे की बाकी है तो आपके साठ हो गए कितने हैं साठ उम्र हो गई साठ साल अब तुम्हारी कितनी बाकी है कहते इंतजार कर रहे हो अभी पेश होने में दो महीने लगेंगे पेश होने में दो महीने लगेंगे और जाने में तो चार महीने लगेंगे। हाँ पाँच छह महीने का गाजे हो गया जाते जाते करते जाओ बताओ चलो और बताओ और बताओ
बोलो बोलो, आप लोगों से पूछो, आप लोगों से पूछो पूछो, आपका विरोध का समय बोलो तब करोगे मुझे बोलने के बाद। तो गए मुझे आइए मैं देखता हूँ ठीक है, खड़े हो जाओ खड़े हो जाओ चिल्ला चिल्ला, तो सबकी तलती भेज रहा की बात खड़े हो जाओ, वो तो लगा रहे हैं अभी तो 5-6 महीने हो जाएंगे तुम्हारा अभी तक पिलू का सफर नहीं हुआ। अल्लाह साहब ने जो कुछ दिल भी नहीं देते सच कहता हूँ, दिल में रख नहीं जाना है तो देखो आप, आपको खुशी होगी इंशाल्लाह, देखिए तो खुशी होगी।